with other producers and Pelaji. In last 29, 30 years, this is first time somebody has brought me to Nari Hiraji, which has been like a, it's like a dream when I'm sitting with Sapna ji. So nice to see you all. I feel that he has always given hits with me, like 3 hits, and for 20 years we have not worked for some reason. And now we are coming with Rangila Raja. I'm hoping the best, not only as a film star, but the way he has presented me. His presentation is mind-blowing, I feel. It's outstanding. And that's what he has done once again. And I feel that it is so nice. I think Govinda is one and only one जो है जिसके साथ काम करने में you enjoy working with him जो क्योंकि इसने जो है जो respect जो प्यार और जो हमेशा जो है मुझे दिया है from the first flip he has not changed with me on the set though we have changed in real life which we were not sharing as a friend or this thing he has respected me he calls me always Bapu and this time we are friends. That's the only difference it has come in after 25 years. Yeah. So I am glad to working with him again. In very first movie, Jhootha Ilzaam, because it actually title was Ilzaam, but I was not getting it from GPCP. Finally, I have snatched away from him. I have gave one page in the screen. This thing, paper, newspaper, and I spent 10,000. And like a Sindhi, I am also Sindhi. Narin ji also is Sindhi. He said, "Why you not paid me? Offered me initially. Now forcefully, I have to give you the title. But in between, I kept Jhootha Ilzaam because I was not getting Ilzaam. So he loves that Jhootha Ilzaam more than a Ilzaam. So, I said that Ilzaam will not do well. So it was a Jhootha Ilzaam. So finally we have come and I Mark in that time, whatever I was asking him to do, and he was giving the more than that. Not only the new type of kind of dances, it was I'm a street dancer. I think in first time break dance on the screen, which has really kind of you can match with the Michael Jackson that time because Michael Jackson was only every kid has been inspired from him and he has been inspired on the road and he has shown me the moonwalk that time. So I said I will change the entire screenplay and I have changed it because originally it was a different screenplay because of I watched his dancing movements and other thing way he was doing it. I have changed completely screenplay and backdrop of the film. He was actually ताला तो ताला चाबी बनाने वाला था बट जो है फिल्म में कैरेक्टर था जो मैंने कम्प्लीटली एज अ डांसर उसको पेश करके ये किया बिकॉज ऑफ हिज क्वालिटीज एंड हिज टैलेंट विच पीपल हैव नॉट सीन बिफोर सो दैट वॉज इनिशियली आवर बिगनिंग एज स्टार्टेड फ्रॉम Ilzaam Jhootha Ilzaam एंड आई थिंक ही हैज प्रूव्ड हिमसेल्फ एज एन एक्टर विद दैट टाइम मेन हीरो वॉज शत्रुघ्न सिन्हा एंड शशि कपूर एंड मैनी अदर्स But what way he has shined from that movie, I think still we are working on the same platform because of the Ilzaam, his behavior and the acting talent has shown the best way. So that's it. Fabulous. And I would like to open the floor to the media to ask questions. Hands up, please. Absolutely, so trim, Govindaji. How do you manage to, you know, keep yourself this trim over, you know, like 30 years in the industry? There is no hard work behind. It's all my wife. She doesn't allow me to eat. Pran Sahib used to do thumb practice, you know. Khana aaya to usko away kar dete the. To khana aaya to away kar do. Wo meri wife karti hai. वो खाना अवे कर देती है कहती है यू कैन नॉट ईट इफ यू विल ईट नोबडी विल ईट सो थैंक्स टू हर शी इज लुक्ड आफ्टर मी वेल इफ अ गाय इज लुकिंग नाइस
That means he is blessed by his mother, and his wife is, she is a much nice person, wow, comparably. Yeah. That Rangila Raja is loosely based on Vijayamaya. Is it true? We have, as he said to us, that Govinda, I want to present you with a high style, high lifestyle, and very graceful. And it is better to copy Vijayamaya because he looks very graceful personally. There is no political discussion going on here. And and I like the idea. I said, yeah, copying somebody who really looks nice is good. So inspired by him. It is inspired. There is nothing to do directly with him. And I don't do, I never do a film like that. We never do it. We don't want to take a publicity with that. Kailash, why did you choose Govinda for this film as compared to any other actor? First of all, he's my own star. Number one. Number two is the number one star. Number three, what the character I wanted in this picture. There are two characters, two brothers. One is a Swami Baba, like a Baba Ramdev, who teaches the yoga and create the awareness of the yoga. And other is a tycoon, businessman, which have our own colorful life. So I think Govinda in real life is not colorful. So I think he can present on the screen as a colorful will be a new thing, because he's a goody goody boy, which has been image of goody boy always can be, because it's all his desires. I thought my dress will change the topic. Nothing has happened. It's always inside. So I wanted to show the public he also can play like a colorful man, and he has done a lot of hard work. I think in three movies, Ilzam, Jhoota Ilzam, Shola, Shabnam, and Aankhein, that was an easy film for him to do the thing. But way he has worked very hard for these two characters, Yogi and Bogi. Bogi is like a character, colorful is like a Vijay Mallya, and Yogi is like a Baba Ramdev. So I think two characters he has simultaneously played, like a younger brother and elder brother. It's not a twins or neither is this thing. And look wise, performance wise, respect wise, means it's a two different character. You will not find in the movie there is this one person is playing the same kind of role. But is a, you will feel as a, for the costume, for the character, for the look-wise, is a completely, entirely different, and always they are together when they are in the house. So I think it's a novelty, which is only performer who knows the job, who can work very hard. Because Govinda, with me, he has never asked me what I'm making. He has full faith in me. I think he has trusted me from the first movie, and still is continue. I don't know after this movie, but I think. I give a very, very different, actually dangerous thoughts answer. Sorry, purani mani please. It's people when people how why he choose me? मैं कहा ये जिससे छोटा सा तो मैं तब से मुझे choose थे आ रहे हैं. And I feel जो work मैं इनके साथ कर सकता हूँ फिल्मों में. ऐसा हो गया है कि फिल्में बहुत की हैं, पर जो प्रहलाद जी के साथ की है वो यादगार हो गई. मुझे ऐसा लगता है कि फिर से ये फिल्म जो है यादगार हो जाएगी, लोग भूलेंगे नहीं इसे. बहुत ही अलग, डिफरेंट. एंड अभी मुँह मियाँ मिठू नहीं हो तो अच्छा ही है. पब्लिक देखने के बाद कहे तो वो अच्छा रहेगा. मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा डिस्कस ना करेंगे तो वो अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लेके लोग आएंगे और कहेंगे कि लोग बहुत ही गोविंदा तारीफ कर रही है. जैसे आंखें लगी, शोला शबनम लगी, इल्ज़ाम लगी, ज़रा भी एक्सपेक्टेड नहीं था कि ये फिल्म जो है हिस्ट्री में जाएंगी या ऐसी हिट हो जाएंगी, यादगार हो जाएगी. लग गई तो फिल्म, पता लगा कि यहाँ गोविंदा स्टार आया है. फिर ये लगा कि आंखें से फिर सुपरस्टारडम मिला. और ये फिल्म जो है, मुझे ऐसा लगता है कि एज एन एक्टर मैं यही कह सकता हूँ, एज एन एक्टर कि जो मैंने आज तक परफॉर्म किया,
I think this is the best as an actor. मेरा तो कभी कंपटीशन में विश्वास ही नहीं रहा, मैं कभी देखा ही नहीं राइट लेफ्ट. मेरे पास पहले तो टाइम नहीं होता था, और जिस वक्त टाइम हुआ तो ऐसा कभी मौका ही नहीं आया कि मैं किसी की तरफ देखूं. और क्योंकि मेरी पिक्चरों का जो तौर तरीके और उनके स्टाइल, देर आर गोविंदा टाइप सिनेमा, तो उस टाइप का डिफरेंट फिल्म आ जाए देन आई कैन से कि या वो दोनों एंटरटेनिंग है फिल्में, तो ऐसा हो सकता है. पर मुझे नहीं लगता है, दैट्स अ डिफरेंट टाइप. जिस वक्त इल्ज़ाम लगी थी तब उसके साथ में आई थिंक स्वर्ग से सुंदर लगी थी, विच वॉज अ फैमिली ड्रामा. देन अंकुश लगी थी, दैट वॉज अ एक्शन फिल्म. तीनों फिल्म सुपरहिट हो गई थी. तो ऐसा मुझे, मेरी उस तरफ सोच नहीं है. देखिए, सबकी अपनी इंडिविजुअलिटी है और कैपेसिटी है. मैं बाला साहब ठाकरे की फैमिली से मैं अपनी तुलना तो नहीं करूँगा, ना मेरा पॉलिटिकल इतना अप्रोच है जो मैं बोलूँ कि बिना कट के फाइट करो. जो जो ऑन पेपर CBFC ने मुझे जो कट दिए, वो जो अनजस्टिफाइड कट थे, उसमें मैंने बहुत सारे इंटरव्यू में मैंने कह दिया, और पब्लिक डोमेन में मतलब ये सारी चीज़ें हैं तो वो रिपीट नहीं करूँगा. तो जो कट्स मुझे दिए थे एज अ फिल्म मेकर, जो मैंने कभी ऐसी फिल्में बनाई नहीं जिसमें मुझे कट्स मिले, नंबर वन. तब नंबर टू, जो CBFC के चेयरपर्सन होने के नाते, जहाँ जो मेरे सामने फिल्में आई या जो कट्स होने चाहिए या गाइडलाइन क्या अलाउ करती है या नहीं करती, तो वो सारे मेरे कट्स थे ही नहीं, अनजस्टिफाइड थे. इसलिए मेरे, क्योंकि एफकेट जो है, ट्रिब्यूनल जो है, उस टाइम दिवाली की छुट्टी थी और चेयरपर्सन उस टाइम नहीं थे, तो रिवाइजिंग कमेटी में नहीं जा सकता था. तो फाइनली आई गॉन टू द कोर्ट टू रिलीज द पिक्चर ऑन द दिवाली डे. पर मेरे नसीब में नहीं थी, क्योंकि कोर्ट ने मतलब जो है, क्योंकि CBFC ने जितना हार्डवर्क जो है मेरी पिक्चर में कट्स लगाने में लगाए, उतने शायद पहले से लगती तो कभी आपको वेबसाइट पर भी जो है इतनी खराब पिक्चरें नहीं मिलती, जो आज सब कंप्लेंट कर रहे हैं कि अनसेंसर उसमें आ रही है. तो ये टोटल हार्डवर्क मुझे, मुझ पर फोकस था, पिक्चर पे नहीं था. पिक्चर पे ऐसी कोई कट्स थे ही नहीं जो होने चाहिए थे. फाइनली आई गॉट द जस्टिस फ्रॉम द ट्रिब्यूनल, और जहाँ पे मुझे कट्स नहीं मिले गए, दो कट्स मुझे दिए गए, एक वर्बल कट दिया गया जिसमें मतलब मुझे कोई फ़र्क नहीं हुआ, जो मैंने एक तो वर्बल डब कर दिया और दूसरा मैंने काट ही दिया. बायोपिक मुझे कह रहे थे, मैं कहा कि मे बी आफ्टर 59, अभी नहीं. अभी तो मैं, जो मैं नहीं सोच सकता था वैसा सब हो रहा है. आई एम वर्किंग विद ऑल द न्यू कमर्स, और अच्छा लग रहा है. और अब हम ये कहते हैं कि बायोपिक हो गई तो लोगों का देखने का आपकी तरफ जो है तौर तरीका है और डिफरेंट हो जाता है. और मुझे ऐसा लगता है कि एक फिल्म में वो नहीं वो समेट पाएंगे, गोविंदा की फिल्म, मुझे नहीं लगता है. क्योंकि इफ़ दे विल गो थ्रू द चाइल्डहुड के जो जो एक नीचे से जो ऊपर आते हैं लोग, या जो गरीब तबके से आए हुए होते हैं, वो लोगों की या वो चाइल्डहुड की मेकिंग हो चुकी होती है वो लोगों की, और वो स्टार बनने से बहुत पहले ही वो स्टार होते हैं अंदर. तो वो मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया तो बाद में देखती है, परंतु जो गरीबी तबके से आए हुए लोग होते हैं वो होते हैं कहीं अंदर पहले ही स्टार. तो वो एक एक फिल्म में तो मुझे नहीं लगता है कि वो कवर कर पाएंगे. दे विल हैव टू गो थ्रू, पर अभी डिस्कस नहीं करेंगे, अभी रंगीला नज़र लग रही है. बायोपिक और ये सब मैं नहीं सोच रहा हूँ कि अभी वो डिस्कस करूँ. ओके, काफ़ी सारी बायोपिक्स अभी आ रही हैं फिलहाल में, तो द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर के लिए भी बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्सीज चल रही है. कांग्रेस पार्टी बोल रही है कि मतलब मनमोहन सिंह जी की छवि खराब की जा रही है उस फिल्म में, तो इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? मैं पॉलिटिकली डिस्कस करता नहीं हूँ जिस वक्त से मैं निकला हूँ, ताकि ये नहीं है कि मेरा उस मतलब विषय में मेरी रुचि ख़त्म हो गई है. परंतु
मैं उसे डिस्कस करूंगा तो लोगों को लगने लगेगा कि फिर इलेक्शन आ रही है, ये कहीं वही तो नहीं देख रहा है, इसका झुकाव तो नहीं है कहीं। ऐसे बहुत सारे लोगों की जो है आँखें या दृष्टियाँ उनकी लगी हुई होती है कि आपकी मतलब कि माइक टेस्टिंग कहते हैं ना जैसे हेलो, तो बिना बात के बहुत लोग फूक मार रहे होते हैं जिस वक्त ये माहौल आ जाता है। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं वो डिस्कस ही करूँ, आई एम अवॉइडिंग इट, सॉरी। मैं ऐसे यूजुअली नहीं करता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि वो लोग उस तरफ देखें कि गोविंदा एज अ पॉलिटिकल हीरो, सॉरी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बाहर निकल गया तो मुझे लगता है ये दो वो निकल गए हैं अभी टाइम उसे बाहर निकले उससे आप कृपया, क्योंकि ये फिल्म लाइन का ये दौर रहा है, जो गया उसमें पॉलिटिक्स में फिर 10 साल उसे काम नहीं मिला, और जो बहुत ही कमाल थे वो लोग वो 15 साल नहीं मिला वो लोग में मैं हूँ। इसी के साथ में सर, काफ़ी अलग अलग तरीके के किरदार में हमने आपको देखा है शुरू से लेके अब तक, और अब भी आपकी आने वाली फिल्म में भी हम आपको देख रहे हैं डबल रोल में। ऐसा कौन सा किरदार है सर जो आप अब भी प्ले करना चाहते हैं और जो अभी तक आपको मौका ना मिला उस किरदार को प्ले करने? देखिए, अब जो लोगों के पास फिल्में बनाने की और उन्हें पेश करने की सुविधा है, और ऐसे लोगों के सामने आइडिया डिस्कस करना तो महापाप है और वो मीडिया के साथ थ्रू करें तो मतलब कि एकदम मतलब समझिए कि सेकंड डे आप वो देख रहे होंगे तो जो है दिल में वो सरप्राइज़ की तरह आए। तो हम लोग जैसे के लिए जो मतलब कि मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत साल बाद आई एम सो थैंकफुल टू पलाजी टू आई फील सो थैंकफुल टू पलाजी टू नारीरा साहब के आप लोग के माध्यम से पुनः मैं किसी ना किसी तरह से आ गया फिर सोसाइटी में। ऐसा मुझे लग रहा था जैसे सोसाइटी से निकाल दिया गया तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो पुनः वापसी है ये सुखद रहे और पॉलिटिक्स का इसमें दूर दूर तक कहीं मतलब कि समझिए मैं क्या कह रहा हूँ डिस्कस ही ना हो, और जो काम मिला है वो काम करें और जैसे शुरू में किया करता था मैं वही माहौल रहे। उतनी ज़्यादा फिल्में तो नहीं करूँगा, होंगे भी नहीं अभी ऐसा दौर भी नहीं है, परंतु जो काम मिले बहुत अच्छे से करके निकले। जैसे वन शेड्यूल ये फिल्म तैयार हुई है, इससे पहले वन शेड्यूल मैंने जो फिल्म की थी वो तैयार हुई थी, पर ये परंतु मेरे साथ ये दुखद रहा है कि जहाँ जहाँ मैं टाइम पर आया हूँ या वन शेड्यूल फिल्में आई हैं वो कहीं डिस्कस नहीं हुई है। आप कृपया लिखिएगा कि मैं समय पे आता था कृपया क्योंकि बदनामी करने में इतने पैसे लोगों ने खर्चे किए हैं, और के अब जो पुनः जो वापसी हुई है सोसाइटी में तो इसमें उसकी तकलीफ ना आए किसी तरह की, सोशल तकलीफ ना आए। देखिए, मैं ये कह सकता हूँ कि तुम हमेशा देर से आने की तो बात नहीं, मेरे साथ रहा ही है ताकि जो टाइम पे आए तो तुमने पूरी टाइम पे सवाल ही उठता है। ये तो साथ अपने साथ ही रख लेते हैं मुझे ना जी। आपने बहुत सारे कॉमेडी रोल्स किए हुए हैं, पर आपको नहीं लगता कि आप उस इमेज में स्टक हो गए कि उसी तरह की फिल्में आपके पास आ रही हैं? जी, मुझे शुरू में लग रहा था ऐसा। आदरणीय दिलीप साहब जी के साथ मैंने फिल्म की थी इज्जतदार, उन्होंने उसके दरमियान मुझसे कहा कि गोविंद तुम ये जो हेल्थ की मुझे प्रॉब्लम आने लगी थी जिस वक्त वो नई नई फिल्में चल रही थी मरते दम तक, सिंदूर, खुदगर्ज, दरिया दिल, हत्या, एक्शन टाइप सिनेमा, तो उन्होंने कहा कि तुम लाइट सिनेमा करो, और वो मुझ पर मुझे सूट कर गया और आई स्टार्टेड गिविंग हिट्स एंड मुझे ऐसा लगा कि ये नया दौर चल पड़ा है, और इस नए दौर के साथ रिलीफ अलग है, तकलीफ़ नहीं है, काम ऐसे हो जाता है। तो ऐसा लगता था कि जैसे कि मेहनत नहीं कर रहे हैं परंतु लोग पैसे दे रहे हैं और कृपया दिया करें तो हंसी मजाक में निकल जाता था काम। तो जो लोगों को बहुत टफ लग रहा था या लग रहा था कि बहुत हार्ड वर्क है, मुझे तो कभी लगा ही नहीं हो। तो व्हाट जो कहते हैं कि आंवले का खाया और बुजुर्ग का कहा, कभी गलत नहीं होता है, तो वही हुआ। मैं काफ़ी वन आफ्टर मैंने 14-15 साल हिट फिल्में दी तो उससे हिस्ट्री हो गई। ये हिस्ट्री नहीं होती अगर मैं उनकी बात नहीं करता। सो थैंकफुल टू। उसके बाद जो है
फिर मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ आपकी बात का कि जो हार्डवर्क आपने जो उस टाइम नहीं किया हंसते खेलते किए, लेकिन इस फिल्म में आपने बहुत हार्डवर्क किया, लेकिन एक ही खाली आपकी जो ना बात रही कि पहले भी नई हीरोइन के साथ नीलम के साथ काम किया आपने एक फिल्म में, दूसरे में दिव्या भारती के साथ किया, तीसरी ऋतु शुक्री के साथ किया, अब मिशिका और दो अलग अलग दो नहीं है, और नहीं और लड़के तो ये आपका दौर जो है ये खाली चालू है लाइट ये तो चलते रहना चाहिए ये तो मुझे जैसे व्यक्ति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ना कि फ्रेंड्स इन द इंडस्ट्री अच्छा है, बहुत अच्छा सवाल है। इस पर मैं कई वर्ष तक, आज तक तो नहीं परंतु कई वर्ष चर्चा करने के लिए आपके साथ तैयार हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वी आर लकी के लोग फ्रेंड्स जाके ढूंढा करते हैं, देखा करते हैं, समझा करते हैं। इसमें फ्रेंड्स ये लफ्ज़ जो है इसकी रिक्वायरमेंट का पहले तो समय ही नहीं मिलता, फिर समय मिल जाता है तो मैंने दो सितारे कभी देखे आसमान में जुड़े हुए कभी देखे नहीं और जल्दी से होते नहीं हैं, और उनके बीच अगर विवाह हो गया हो तो आप देख लें और वो नज़र आ जाए, परंतु एज एन आर्टिस्ट दिल में वो भाव रहे कि ये पूरी फिल्म लाइन जो है कि एक घर परिवार है, एक पूरा परिवार है ये पूरी फिल्म लाइन, वो थ्रू आउट रहा करता है। तो फ्रेंड जो है उसके लिए फीका लफ्ज़ है, मुझे ऐसा लगता है कि फ्रेंड उस हद में शायद ही मुझे लगता नहीं पहुंच पाते, क्योंकि यहाँ से लेके ऑल ओवर वर्ल्ड एक घर परिवार आपको इस घर में आके सदस्यता मिल जाए ये इजी नहीं है, बहुत ही कमाल की जगह है ये फिल्म लाइन। और यहाँ जो फ्रेंड्स ढूंढते हैं या शाम में उनको अपनी इवनिंग्स जो है पार्टी करते हैं, फंक्शन करते हैं, मिला करते हैं, ये कभी मेरा दौर रहा नहीं, मैं इतनी ज़्यादा तभी फिल्में की थी, अब जो है आज से ये समझ लीजिए कि ये शुरू हो गया फिर से पुनः, क्योंकि ये बहुत अच्छी स्टार्ट है। इस सोसाइटी मैगजीन से समझिए कि मैं आपको नज़र आऊँगा ज़्यादातर पार्टीज और फंक्शन में और मैं उम्मीद करता हूँ कि ऐसा हो, क्योंकि जिस समय ये मैं नया नया फिल्मों में आया समय नहीं होता था और ऐसे कभी दोस्ती भी नहीं हुई, परंतु अब मुझे ऐसा लगता है कि ये सब होगा जो आप कह रहे हैं। मैंने दो फिल्में अभी सब्जेक्ट सुन के उनका फाइनल कर दिया है, पर आई डोंट वांट टू अनाउंस नाउ, अभी नहीं करूँगा। लास्ट क्वेश्चंस, आर यू अपसेट विद डेविड धवन नॉट वर्किंग विद यू एनीमोर? अपने अपनी सोच होती है, मैं किसी के सोच के ऊपर हकदार नहीं हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि जिस वक्त वो नए आए मैं उस वक्त काफ़ी फिल्में कर रहा था और उसके बावजूद हम लोग काम किए, और इतनी सारी हिट फिल्में जिस वक्त हम दे रहे होते हैं तो इट इज़ नॉट जस्ट अस, वो सिर्फ हम ही नहीं होते हैं, वो पूरी टीम के पीछे किसी न किसी दैवी शक्ति कह लीजिए या किसी न किसी डिवाइन फोर्स का हाथ होता है, एंड समटाइम्स मुझे ऐसा लगता है कि इट्स नॉट जेलिंग, इट्स नॉट वर्किंग, सो देर इज़ नो हार्ड फीलिंग्स फॉर नोबडी, इट्स अ टाइम एंड टाइम फैक्टर में क्योंकि लोग सवाल पूछने लगते हैं तो जवाब देना मेरे लिए ज़रूरी हो जाता है, परंतु मैं ऐसे किसी के दिल में ख़राबी लगे ऐसे सवाल जवाब मैं करता नहीं हूँ आगे से। एक समय ऐसा आया था कि जैसे ये कह रहे थे कि आपको बहुत सारी उम्मीदें लगी हुई होती है, लेकिन जैसे ही आप उस डिवाइन फोर्स के टच में आ जाते हैं और आप ये समझते हैं कि जो वॉट एवर गॉड हैज़ गिवन टू अस एंड ही इज़ गिविंग अस, इट्स एवरीथिंग इज़ करेक्ट एंड देर इज़ नो प्रॉब्लम, देर इज़ नो प्रॉब्लम विद नो बडी आई हैव। Yeah, firstly I would like to thank Mr. Nari Hira and would like to thank Mr. Palash Nalani that he had given me a debut film opposite Govinda ji. So that was a big thing for me and of course Govinda ji ke saath kaam karke mujhe bahut acha laga because he is a fantastic actor bhi nahi hai, wo in a person also he is mind blowing. Off screen, on screen, he is superb person.
लाइक ये जैसे मेरी पहली फिल्म है तो आप ये आगे और जो भी करूंगी, बट इनके ये साथ कह रही हैं पर मुझे लगा नहीं फिल्म में ये, मैं इन लोगों से यही सवाल पूछ रहा था, खाना खा के आए हो क्या? कहीं मुझे स्क्रीन पे ना खा जाए कहीं, दे हैव बीन वर्किंग वेरी हार्ड। आज जो यंगस्टर्स हैं मुझे ऐसा लगता है कि इतने हार्ड वर्किंग, इतने फिट, इतना एंड दे आर कम्पीटिंग विद द वर्ल्ड एंड दैट इज देयर इन देयर वर्क। आई फील वेरी गुड, वेरी नाइस। मेरी तारीफ रह गई थी, मुझे तुम नीचे उतर के पैसे दे देना। बट क्रेडिट गोज टू हिम बिकॉज ही मेड अस सो कम्फर्टेबल ऑन सेट, यू नो, ऑन कैमरा कि चलो ऐसे करते वैसे। ही वॉज लाइक, यू नो, वेरी गुड टू ऑल ऑफ अस। इसमें कोई दूसरी बात ही नहीं है, कोई डाउट ही नहीं है। प्रहलाद जी के साथ, गोविंदा जी के साथ, शक्ति कपूर जी के साथ, यस, बींग अ न्यू कमर, लाइक बींग हैविंग अ नॉन फिल्मी बैकग्राउंड, आई गॉट दिस फिल्म, आई एम लाइक सुपर लकी पर्सन। मैं ये चाहता हूँ कि जैसे गोविंदा जी का एक, जो हम चाहते हैं कि फिल्म देखने जाते हैं तो गोविंदा जी को हम देखते हैं कॉमेडी और डांस, एक परफॉर्मेंस उनका एक दिमाग में उनके चलते हैं। सो टुडेज टाइम जो यंगस्टर्स है और जो फिल्में आ रही हैं, एक है फिल्में जो जिनकी स्क्रिप्ट अच्छी है वो चलती है, और दूसरी ये फिल्में हैं जिनमें सॉन्ग्स और डांस अच्छा है वो भी चलती है। आई मीन प्रेजेंट वन मूवी, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि अभी जो आज रिलीज हुई है उसमें अगर आप देखेंगे रोहित शेट्टी की जो मूवी आ रही है, इट्स अ कंप्लीट एंटरटेनर, जिसके अंदर गाने भी हैं और गाने जो पुराने गाने को उसको उन्होंने ऑफ करके चलाए हैं। मैं चाहता हूँ कि अभी जैसे गोविंदा जी है, गोविंदा जी की एक इमेज है कि जो आजकल के नए जो है स्टार्स जो आ रहे हैं, एक्टर्स जो यूथ है, वो उनकी स्टाइल अडॉप्ट कर रहे हैं। जैसे वरुण धवन है, वरुण धवन को हम जब देखते हैं तो वी फील दैट गोविंदा। सो वेयर डू यू सी दैट द दिस मूवी व्हिच यू आर गोइंग टू रिलीज ऑन 11th ऑफ जैन, डू वी सी द सेम कंटेंट? देखिए, सबसे पहले ये बताऊंगा, जो आपने जो शुरू से कहा कि ये इसकी नहीं चली, उनकी नहीं चली, उनके बारे में तो कहूँगा नहीं। हमेशा ये न्यूट्रल का लॉ है, एक जाएगा, एक ऊपर आएगा तो एक दूसरा नीचे आएगा। तो हमेशा इस तरह जब जो जाता है उसकी जगह कोई ले लेता है, और कोई जाता है तो उसकी वापस वही जगह ले लेता है। ये हमेशा इंडस्ट्री में चलता ही है। और कब तक कौन चल सकता है और चला सकता है, क्योंकि सब्जेक्ट जो है आज प्रपोजल बन रहे हैं, एक्टर्स को लेके बन रहे हैं, कहानी को लेके नहीं बन रहे। इसलिए आज हमारी इंडियन वैल्यूज़, इंडियन थॉट्स, इंडियन म्यूज़िक जो है वो साउथ में आज भी, तेलुगू हो या तमिल हो, आज भी अलाइव है। इसलिए आज ज़्यादातर आप मोर देन हिंदी सिनेमा जितनी बनती है उससे ज़्यादा तेलुगू की डब फिल्में टेलीविज़न में चलती है, और मोर कॉस्टली मूवी मतलब लेके चैनल वाले चलाते हैं, क्योंकि उनको इंडियन कंटेंट घर घर में पहुंचाना है। जिस तरह से घर घर मोदी पहुंच गए, उस तरह से घर घर में डब फिल्में भी पहुंच गई है, जो हिंदी सिनेमा हम कम नहीं बनाते, जो चाहिए बनाते हैं। रोहित शेट्टी ने वही फिल्म बनाई जो तेलुगु में हिट थी, उसी हिट एवरेज थी, उसको अपनी तरफ से मॉडिफाई करके और अच्छा करके एक हिंदी सिनेमा, जिस तरह से गोविंदा जी ने कहा कि मेरी फिल्में सिनेमा होती है जो कंप्लीट, जिसमें एंटरटेनमेंट हो, हंसना हो, रोना हो, इमोशंस हो, एक्शन हो, एक कंप्लीट पैकेज ऑफ द सिनेमा, जिसमें सिचुएशनल गाना हो। आज गानों को हम ये तो ताना मार लेते हैं कि जो पहले म्यूजिक होती थी, आज रेडियो में भी हमें, एफएम में भी जो हमें पुराने गाने ही सुनने को मिलते, नए गाने आए और कब गए, कब फिर आएंगे वो पता नहीं है, लेकिन आज भी 60 के, 70 के, 90 के मैक्सिमम गाने एफएम में चल रहे हैं क्योंकि हमें पसंद है, कितने सालों के बाद भी चल रहे हैं, जिस तरह से गोविंदा चलते आ रहा है। और मैं 25 साल के बाद फिर गोविंदा को काम करने के लिए तरस कर रहा हूँ कि भैया जिस तरह से हिंदी सिनेमा का सरताज, जिसको मतलब जो ना आप क्राउन जो ना पहना सकते हैं, वो है गोविंदा, फुल ऑफ एंटरटेनमेंट। जो फिल्म मैंने कहा कि एंटरटेनमेंट जो है बहुत चाहिए पब्लिक को, क्योंकि तरस रही है नोटबंदी से,
जीएसटी से, तो उसके लिए सिनेमा जो है ना आती नहीं है, वो आई नहीं, इसलिए फिल्में नहीं चल रही है क्योंकि इंटरटेनमेंट भूल गया। रोहित शेट्टी ने अपना मकाम जो है रखा है, एंड आई एम ग्लैड कि जाते जाते जीरो से हीरो बनने के लिए रोहित शेट्टी और रणवीर जो है ना आ गए, और शुरुआत नए साल की गोविंदा करेंगे। आई एम सो ग्लैड। थैंक यू।